पण अनेक वर्षापासून वफ बोर्डांनी कागदपत्रांमध्ये मोठ्या प्रमाणात चुका झाल्यामुळं खरं तर त्याचं डिजिट डिजिटलायझेशन करणे त्यांचं सुधारणा करणे याकरता तो निधी आहे आता मला बघा जर दुरुस्ती झाली नाही सुधारणा झाली नाही डिजिटल झालं नाही तर ज्या चुका झाल्या आहेत ज्या हिंदूच्या जमिनी काही वक बोर्डांनी आपल्या नाव दाखवून दिल्या आहेत काही ठिकाणी मागासवर्गीय जमिनी दाखवून दिल्या आहेत त्या सुधारणा करण्याकरता काही पैसे दिले असतील तर मला वाटतं खऱ्या अर्थानं थोडं समजून घेतलं पाहिजे जे लोक याच्यावर टीका करतात त्यांनी समजून घेतलं पाहिजे विरोधकाचा खोटा नरेटिव समजून घेतला पाहिजे एकीकडे त्या ठिकाणी मतं घ्यायचे दुसरीकडे फोटो सांगायचं हा सुद्धा एक षडयंतचा भाग आहे आणि म्हणून ज्यांची ओरिजिनल मालकी आहे त्यांच्या जमिनीत त्यांना परत मिळाला पाहिजे त्या हिंदूच्या असतील मागासवर्गीय असतील याकरताही काही डिजिटलायझेशन करणं आवश्यक आहे चुकीच्या नोंदी झाल्या असतील त्याचं काय त्या नदी तशा ठेवायच्या का आणि मला वाटतं सरकार याबद्दलचा पूर्ण खुलासा करेल पण मला वाटतं रेकॉर्ड दुरुस्त झाले पाहिजे हिंदूच्या जमिनी हिंदूला भेटल्या पाहिजे ज्यांची खाजगी मालमत्ता त्यांना वापस भेटले पाहिजे रेकॉर्ड दुरुस्त झाला पाहिजे चुकीचा रेकॉर्ड काही लोकांनी त्या काळामध्ये ज्यांच्या सरकारच्या काळात चुकीचा रेकॉर्ड तयार करून वर बोर्डाच्या नावाने जमीन लावण्यात आल्या त्याची दुरुस्ती केली पाहिजे मला वाटतं सरकारची भूमिका असेल मानवी करणं हे प्रत्येकाचा अधिकार आहे पण राज्याच्या मुख्यमंत्री ठेवायचं कुणाला मंत्री ठेवायचं कुणाला नाही ठेवायचं हा संपूर्ण अधिकार महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदेजींना आहे त्यामुळं

के नेता इस बैठक में थे प्रदेश कार्य समिति की बैठक हुई हमारे राज्य के सारे मंत्री थे सारे प्रदेश पदाधिकारी की मेन कोर टीम थी और इस बैठक में मोदी जी के सरकार का अभिनंदन का प्रस्ताव मोदी जी ने 10 साल में किए हुए काम और आने वाले दिनों में जो मोदी जी ने विकसित भारत का संकल्प किया है 14 अप्रैल महामानव डॉक्टर बाबा साहेब की जयंती के दिन मोदी जी ने देश के लिए विकसित भारत का संकल्प किया था वो विकसित भारत का संकल्प जो मोदी जी की सरकार करने वाली है वो विकास के काम वो गरीब कल्याण के मध्यमवर्ती के काम जनता तक पहुंचाना मोदी सरकार का जो गठन हुआ है हमारे महाराष्ट्र के जो मंत्री बने हैं हमारे महाराष्ट्र के जो विधायक सांसद बने हैं सत्कार भी हमने किया और उसके बाद हमने ये ठहराया भी है अगले महा, महा महाराष्ट्र में, में हमारे केंद्रीय नेतृत्व भी आएंगे और उस अधिवेशन के माध्यम से हम फिर एक बार तो बुलाएंगे फिर एक बार विधानसभा चुनाव की हम तैयारी करेंगे और जो मतदार संघ में हम पीछे हैं आप देखिए दस मतदार संघ ऐसे हैं महाराष्ट्र में जो मतदार संघ में केवल हम 40 से पचास हजार वोटों से पीछे है केवल 20 वोट एक बूथ पे चाहिए थे केवल केवल 20 एक पे 20 वोट वोट एक बूथ पे मिल जाते तो हम लोग दस सीटें 19 हो जाती हमने चुनाव पंचायत जैसा लड़ा है लोकल नरेटिव पे चुनाव गया है जनता को बताया गया है कि मोदी जी आएंगे तो संविधान बदल देंगे मागास स्वर्गीय समाज का आरक्षण निकाल लेंगे झूठा बताया गया मोदी जी ने तो आपने देखा होगा जिस दिन एनडीए के नेता बने महामानव डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जी ने लिखा हुआ संविधान हाथ में लेकर वो एनडीए के नेता बने और कहा कि ये संविधान लेकर बाद में आदिवासी समाज को बहकाया गया कि आएंगे तो आदिवासियों का सारा निकाल लेंगे समस्त पूरा सारी योजनाएं निकाल लेंगे हालांकि ये जो मोदी जी ने आदिवासी समाज के लिए जो किया है वो सारा निकाल लेंगे अगर मोदी जी आएंगे तो ये झूठा फैलाया गया फटाफट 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 हम 5 तारीख को 6 तारीख को आपको 8500 रुपए महीना देंगे फटाफट देंगे अब हमारी महिलाएं बहने ये जो चुन क्या है मां भिका के सांसद इनके घर के सामने खड़े रहेंगे ये निकालो -खट आपने झूठ बोल के वोट लिया है महिलाओं का मेरी बहनों को झूठ बोला है तो ये जो काम इन नेताओं ने किया है हम जाएंगे महिलाओं के साथ बातचीत करेंगे हम मेरी बहनों के साथ बातचीत करेंगे हम आदिवासी समाज में जो झूठ फैलायेगा वहां भी जाएंगे मागसपुर के समाज में भी हम जाएंगे हम पूरे महाराष्ट्र में घर घर जाएंगे भारतीय जनता पार्टी फिर एक बार घर चोलो अभियान करेगी और झूठा बताया गया उसको पर्दाफाश करेगी और आने वाले दिनों में मोदी जी के नेतृत्व की सरकार जो महाराष्ट्र के लिए काम करने वाली है वो काम को जनता तक पहुंचाने का भी निर्णय हमने किया है हमारी कार्य समिति ने आज देवेंद्र जी को विनती की है आज देवेंद्र जी को विनती की है कि आपका अकेला उन्होंने कहा कि मेरा जो आ, ये चुनाव का जो रिजल्ट आया है उनकी जवाबदारी बनती है ये उनकी अकेले की जवाबदारी नहीं हम सबकी जवाबदारी है हम पैंतीस लाख भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हमें जवाबदारी स्वीकार करते हैं और उनको ये भी विनती की है हमारी कार्यकारिणी ने ये विनती की है आपने जो कहा कि सरकार से बाहर निकलकर हम लोग संगठन में गांव गांव में घूमना चाहते हैं हमने उनको विनती की है भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश ने सारे पदाधिकारियों ने एक मुख्य ठहराव किया है कि देवेंद्र जी आप सरकार में रहिए और सरकार का साथ लेकर महाराष्ट्र में फिर एक बार ये महायुक्ति की सरकार लाने के लिए काम करिए कोई जरूरत नहीं है सरकार से बाहर जाके काम करने की सरकार में रहकर ही वो संगठन का भी काम कर सकते हैं उनमें बहुत क्षमता है वो महाराष्ट्र की जनता को न्याय दे सकते हैं सभी समाजों को भी न्याय दे सकते हैं विकास भी पहुंचा सकते हैं मोदी जी के आने वाले पांच सालों का विकास अगर राज्य में करना है तो देवेंद्र जी महत्वपूर्ण है मोदी जी ने निर्णय लिया तो एक नाथ जी देवेंद्र जी अजित पवार के वो निर्णय को नीचे पहुंचाएंगे और महाराष्ट्र का विकास अगर करना है तो मोदी जी के सरकार के योजनाओं को महाराष्ट्र के चौदह करोड़ जनता तक पहुंचाने के लिए देवेंद्र जी सरकार में आवश्यक है ये भी हमने निर्णय लिया है और ये महाविकास आघाड़ी के नेता कल अगर देवेंद्र जी और हमारी सरकार अगर थोड़ा सा कम ज्यादा होती है ये लोग तो मोदी जी की योजना बंद कर देंगे ये लोग तो अन्न सुरक्षा अभियान बंद कर देंगे ये गरीब आदमी का राज बंद कर देंगे ये लोग आने के बाद अगर झूठ बोल के फिर एक बार मोदी जी को सरकार को बदनाम करेंगे जनता का किसान सम्मान बंद कर देंगे ये तो ऐसे लोग हैं जो उद्धव ठाकरे सरकार में आपने देखा होगा कि आयुष्मान भारत जैसी योजनाएं बंद कर दी थी उद्धव ठाकरे सरकार में ये मोदी जी की सरकार की एक भी योजना महाराष्ट्र में नहीं पहुंचने दे तो इसलिए हमने निर्णय लिया है कि देवेंद्र जी वहाँ से नहीं हटना चाहिए उन्होंने वहाँ काम करना चाहिए अजित पवार आपकी सरकार तो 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 की रैली वी नुकसान हुआ विपक्ष की जो अजित पवार की हमारे पार्टियों ने अच्छा काम किया ग्यारह पार्टियों ने अच्छा काम किया है ऐसा कोई आसमान नहीं फटा है जो तो महायुक्ति डैमेज करती और ताकत से खड़ी होगी महायुक्ति ग्यारह पार्टी की है ग्यारह पार्टी मिलती है। फिर एक बार जनता में जाएंगे और और ये जो उनका सपना है ना महाविकास आघाड़ी का कि हम दोबारा सरकार में आएंगे चार चार मुख्यमंत्री अभी तैयार हो गए नाना पटोले जी बोलते मैं मुख्यमंत्री बनूंगा तो रोहित पवार जी बोलते कोई महिला मुख्यमंत्री बनेगी आदित्य ठाकरे बोलते उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री बनेंगे अभी तो पांच मुख्यमंत्री बने गए महाराष्ट्र में तो ये जो चल रहा है ये नौटंकी है ये फिर एक बार जनता को कंफ्यूजन में लाना है ये महाराष्ट्र में फिर एक बार महायुक्ति आएगी हाँ हम इसका घमंड नहीं करते हम हार स्वीकार करते हैं जहां जहां कम गिरे वहां हम जाएंगे दोबारा एक बार जनता का मत समझेंगे और मुझे मालूम है महाराष्ट्र की जनता जो झूठे में गई है ये महाविकास आघाड़ी का सवेरे से जो बोलना चालू होता है एक नेता बोलते है बात दूसरे बोलते तीसरे बोलते है उसके ऊपर से दिन भर उनका चलता है विकास की बात कुछ करते नहीं है चौदह करोड़ जनता का क्या होगा गरीब कल्याण का क्या होगा आदिवासी कल्याण का क्या होगा माघा स्वर्गीय कल्याण का क्या होगा महिला कल्याण का क्या होगा ये बात नहीं करेंगे सवेरे इसने ये किया उसने वो किया उसने वो किया झूठ बातें करते हैं लेकिन जनता अभी झूठ सुनेंगे नहीं मुझे लगता है महायुक्ति फिर एक बार बहुत ताकत से उभरी देखिए मुझे जितना समझता है मैं एक विधानसभा विधानमंडल का एक पदाधिकारी विधानमंडल का एक सदस्य हूँ जिस प्रकार से कुछ निर्णय होते हैं उस बार जाके देखना चाहिए उसमें क्या है जो मैंने प्राइमरी देखा है जो वर्क बोर्ड ने इस महाराष्ट्र में अनेक ऐसी प्रॉपर्टी है बहुत ज्यादा ऐसी प्रॉपर्टी है जो हिंदू की है जो मागासवर्गीय की है जो आदिवासियों की है उस सरकार के समय हड़प ली गई वर्क बोर्ड के उस समय के लोगों ने हड़प ली गई अपने नाम से सात किए अपने नाम से जमीनी चढ़ा ली वो सरकारें कौन सी थी वो सरकार ने की हुई गलतियां रिकॉर्ड का डिजिटलाइजेशन होता है रिकॉर्ड का डिजिटलाइजेशन होता है रिकॉर्ड अगर सही रिकॉर्ड चढ़ जाता है तो ऐसे बहुत सी ज़मीनें हैं जो वापस उन लोगों को मिल सकती है जो लोगों की ज़मीनें थी अतिक्रमित की गई जिन लोगों के रिकॉर्ड जानबूझ के अपने नाम पे किए गए ये रिकॉर्ड दुरुस्ती के लिए अगर कुछ होता है तो ये जो फिर एक बार किसी ना किसी को आगे लाकर फिर एक बार हम हमारे पे हिंदुत्ववादी हिंदुत्ववादी विचारों को लेकर हम पे वार करने का प्रयास कर रहे हैं ये गलत है थोड़ा देखना चाहिए जो जो लोग कर रहे हैं जो जो लोग बारे में रिएक्ट होते हैं उन लोगों ने चेक करना चाहिए पैसा काय के लिए दिया हुआ है और इसमें फायदा क्या है गरीब आदमी को न्याय देने के लिए अनेक समाजों की जमीन जो वर्क बोर्ड ने अपने नाम पे कर लिए उसको न्याय देने के लिए कुछ बात होती है जरा एक बार देखना चाहिए सरकार के विरोध में हमारे नेताओं के विरोध में हमारे विचारों के विरोध में फिर एक बार षड्यंत्र करने का प्रयास है दो सौतालीस पर ला दिया और जो राम मंदिर का विरोध था उनको दो छत्तीस पर ला दिया देखिए मोदी जी को जो दो हजार चौदह उन्नीस में बहुमत मिला है और आज आग... उन्हें सीटें मिली है पूरी इंडिया आगे की सीटें और हमारी सीटें आगे है उनकी टोटल की जाए और हमारी टोटल की जाए 20 सालों का रिकॉर्ड देखिए कि 2014 तक इतनी सीटें कोई पार्टी को नहीं मिली जितनी सीटें मिली है हाँ महाराष्ट्र में कम हुए हैं उसके अनेक कारण भी हैं झूठे नरेटिव खटाखट पैसे देंगे ये बोलना हर महीने साढ़े आठ हजार ऐसे बहुत बातें हैं हम चुनाव में दुरुस्त करेंगे आने वाले दिन में हम गांव गांव जाएंगे घर घर जाएंगे लेकिन अगर हार हुई है तो उसके बोलने वाले अनेक लोग हैं उनका भी हम जो बोलते हैं जिन्होंने सबको बोलने का अधिकार है इस देश में स्वतंत्रता है तो सबको बोलने का अधिकार है वो बोलते हैं और हमें जहां लगती है शासनाच वाणिज्य मंत्रालय दुरुस्त प्रश्न फायदा भारतीय जनता पार्टीकडनं मान्य पीओींना मान्य प्रधानमंत्री महोदयाला एक निवेदन केलं आहे की महाराष्ट्र त्या आजारावरच आमच्या महाराष्ट्राला सुद्धा सरकारने भक्कमपणे उभं राहावं अशी विनंती आम्ही केली आहे बैठक भाजपच्या बोलावण्यात आलेली अशी एक माहिती मिळते काय नेमकाची भूमिका असणार आहे काही त्यांना चंद्रकांत दादा भारतीय जनता पार्टीतर्फे आमचे मराठा आरक्षण या विषयाचे प्रमुख आहेत त्यांनी मराठा समाजाच्या प्रमुख नेते आणि आमदारांची एक त्या सरकारने केलेली मराठा समाजाबद्दलच्या भूमिका सरकारची पुढची भूमिका काल ज्या पद्धतीने त्या ठिकाणी जरांगीणची भेट घेऊन त्या ठिकाणी काही बाबी झाल्यात तर निश्चितपणे मराठा समाजाच्या मनात जे काही कन्फ्युजन तयार करण्यात आलं किंवा जे काही आरक्षणाची गरज आहे दहा टक्के आरक्षणाबद्दल जे काही चर्चा करायची आहे तर सर्व आमदार जे काही आमदार प्रमुख आमदार आहेत जे काही त्या ठिकाणी नेते ने आहेत ते बसतील आणि योग्य भूमिका घेतील लोकसभेच्या संदर्भात मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांनी जी भूमिका घेतली की राज्यातल्या पराभवाची जबाबदारी ही घेतो त्यानंतर जी बैठक पार पडली होती या बैठकीत सुद्धा त्यांनी आपण या निर्णयावर असल्याचं म्हटलं तर आजच्या बैठकीमध्ये काही चर्चा झाली महाराष्ट्र भारतीय जनता पार्टीच्या मुंबई आणि महाराष्ट्र प्रदेश बैठकीमध्ये राज्याच्या पस्तीस लक्ष कार्यकर्त्याच्या वतीने आम्ही सर्वांनी त्यांना विनंती केली देवेंद्रजीनी स्वतः जबाबदारी स्वीकारली पण आमची सर्वांची जबाबदारी आहे आणि त्यांनी एक इच्छा व्यक्त केली की के मी सरकारमध्ये न राहता महाराष्ट्राच्या चांद्यापासून बांद्यापर्यंत महाराष्ट्र फिरून पुन्हा एकदा या महाराष्ट्राच्या जनतेमध्ये जाऊन पुन्हा नवीन जनादेश त्या ठिकाणी मिळवायचा महाविद्यालय प्रचंड मजबूत करायचं पण सरकारमध्ये राहायचं नाही आम्ही आज संपूर्ण पक्षाच्या पदाधिकारी बैठकीमध्ये प्रदेश कार्यसमितीमध्ये त्यांना विनंती केली आहे त्यांना असा निर्णय करण्याची गरज नाही आमची सर्वांची पस्तीस लक्ष कार्यकर्त्यांची सामूहिक जबाबदारी आहे आणि त्यांनी सरकारमध्ये राहून मोदी सरकारने घेतलेले शंभर दिवसांचे निर्णय आहेत आता मोदी सरकारने शंभर दिवस जे अत्यंत टास्कभर काम करण्याचं ठरवलं आहे त्या संपूर्ण योजनांचं त्या संपूर्ण कामांचं फायदा महाराष्ट्राला आणि चौदा फ्री फिरावा संघटनेमध्ये लक्ष द्यावं आणि पुन्हा एकदा प्रचंड ताकद या महाराष्ट्रात उभी करावी अशी विनंती आम्ही त्यांना केली आहे असा ठरावही केला आहे आणि त्यांना आपल्या माध्यमातूनही विनंती आहे महाराष्ट्राच्या भाजपच्या जो एक त्या ठिकाणी मानस व्यक्त केला तो मानस त्यांनी करू नये त्यांनी मानस परत घ्यावा महाराष्ट्राच्या शेतकरी शेतमजुराकरता मोठे निर्णय करावे समाजाकरता निर्णय करावे आणि पुन्हा एकदा या महाराष्ट्रामध्ये महायुक्तीचं सरकार आणावं जेणेकरून मोदींचे पाच वर्षाच्या सरकारचे काम हे महाराष्ट्राच्या जनतेला फायदा होईल जर थोडासाही त्या ठिकाणी सरकारमध्ये कमजास्त झालं तर आम्हाला फार त्याचा सरकार असू की नसो फरक पडत नाही पण जनतेला फरक पडेल कारण महाविकास आघाडीचं जसं उद्धव ठाकरेच्या काळामध्ये मोदी सरकारच्या सर्व योजना बंद पाडण्याचं काम उद्धव ठाकरे सरकारच्या काळात झालं उद्या अन्नधान्याची योजना बंद करतील आयुष्यमान भारतची योजना बंद करतील पंच्याहत्तर वर्षाच्या व्यक्तींना जे मोफत आरोग्य मिळणार आहे ते बंद करतील त्या ठिकाणी किसान सन्मान योजना बंद करतील मोदींच्या सरकारची एक योजना चालणार नाही जे जे द्वेष करतात इतका करता महाविकास आघाडीचे लोक मोदींचा मग पाच वर्ष मोदींच्या सरकारच्या योजना कसे चालवतील कसा महिला सन्मानाच्या योजना चालवतील आणि त्यामुळं म्हणून त्यांना विनंती केली आहे की तुम्ही सरकारमध्ये राहा आणि मोदी सरकारच्या संपूर्ण कामं महाराष्ट्रातल्या जनतेच्या शेवटच्या माणसापर्यंत पोहोचवा